बस रिलैक्स। ओके मैम, क्या नाम है आपका? प्रिया। कहाँ से हो आप? दिल्ली। दिल्ली से। अच्छा, आपको क्या क्या तकलीफ है? कमर में पेन है और गर्दन में भी दर्द है, नींद का प्रॉब्लम है। अच्छा अच्छा अच्छा। आपका आपने वीडियो देखा, यूट्यूब पे देखा मेरा? हाँ, मेरी फ्रेंड ने दिखाया था। अच्छा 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 अच्छा, ठीक है, आ जाइए। इनका ऑक्सीपिटल भी अप डाउन है और इनको C1 C2 C3 ओ C4 C5 में और C6 में भी प्रॉब्लम है इनको नींद बहुत कम रहेगा ना? हाँ, नींद बहुत कम है क्या आपको? नींद चिल्लाती रहती हूँ मैं, मेरे से भी ज़्यादा नहीं सोती हूँ। हाँ, इनका नींद पूरा नहीं होता है, वो सीवियर है ना। इनके एक्सरे भी करना पड़ेगा, इनको बहुत सीवियर है सर्वाइकल। ऐसा रख सकते हैं थोड़ा। L4 L5 S1 इसमें भी पेन है इनको, ठीक है। रिलैक्स रिलैक्स, बिल्कुल फ्री रखना है। ओके रिलैक्स। इनको T1 देते हैं हम लोग। रिलैक्स, ओके, लूज लूज, रिलैक्स, ओके। रिलैक्स, रिलैक्स, मैम लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, बिल्कुल फ्री छोड़ना है बॉडी को। रिलैक्स, ओके। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स, बस बस, ओके ओके ओके, ठीक है। रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। ऐसा पकड़ो ऊपर, ठीक है, या तो ऊपर करो, करो ऊपर, दूध छोड़े, ठीक है, ऊपर ऊपर, रिलैक्स। नहीं कुछ उधर देखना है, दूध छोड़ो, दूध छोड़ो, स्ट्रेट रखना है, छोड़िए, यहाँ पकड़ो, ठीक है। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स, थोड़ा सा ऐसा पकड़ो यहाँ पे, ओके। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, बिल्कुल रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स, बस, ओके। थोड़ा सा इसको करना पड़ेगा, लूज छोड़ना है, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स, ओके ओके। ऊपर चलिए थोड़ा सा, रिलैक्स, लूज छोड़ो, करेक्ट।
लूज, रिलैक्स, लूज लूज, बस, रिलैक्स रिलैक्स, लूज लूज, रिलैक्स, ओके। लूज, रिलैक्स, बस बस बस, हाथ नीचे कर ओके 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 ओके, रिलैक्स रिलैक्स, बिल्कुल फ्री रखना है, बिल्कुल रिलैक्स, नॉर्मल, रिलैक्स, ओके। नॉर्मल, रोज, रिलैक्स, ओके। फिंगर लॉक करके मेरे फिंगर पे रखना है, यहाँ पे ऊपर, एल्बो क्लोज कीजिएगा, मेरे फिंगर पे रखो, ठीक है। और जगह पे खड़ा होना है, चलना नहीं है, ठीक है ना। जगह पे खड़ा हो जाइए, रिलैक्स, ओके, रिलैक्स, ओके। बैठिए, बैठ जाइए, लूज छोड़ दो, बिल्कुल कुछ नहीं, एकदम आराम से देखिए, इस तरह से, बस, ओके। बिल्कुल इसको भी, ये जो है ना, ये फ्री छोड़ देना है, बस, लूज छोड़ना, बस, लूज लूज लूज, बस, ओके। कुछ नहीं, एकदम ये जो ना, ये पार्ट खाली मैं, ये जो ना, ये देखिए, बस, ओके, ठीक है, ठीक है ना, ये हल्का सा, कुछ नहीं, बस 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 बस। वो कान में थोड़ा सा होगा, छोड़ो छोड़ो, 1 मिनट है, 1 मिनट, कुछ नहीं होगा, 2 मिनट के लिए, 2 मिनट के लिए, बस बस बस, वो निकल जाता है 2 मिनट में। चलो अभी देख लो, बस। कैसा लग रहा है मैम? बहुत अच्छा लग रहा है। अभी कमर में अगर दर्द है? नहीं, सब पहले से अच्छा हो गया। खुश है ट्रीटमेंट से? ओके, ठीक है, हाँ।